अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं सईद मुबशर बुखारी और आप देख रहे हैं मूडी बुखारी यूट्यूब चैनल। मुझे पूरी उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप दोस्तों को हमेशा अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन सुमा आमीन। दोस्तों आपके दाएं बाएं हमारे दाएं बाएं हर तरफ हालिया बारिशों से बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। लोगों के कच्चे पक्के मकानात जो हैं गिरे हैं, दीवारें गिरी हैं, बहुत ज़्यादा जानी माली नुकसान भी हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ काफ़ी हालात ठीक रहे, लेकिन हमारी दीवारें भी गिरी। तो हमने फिर यही सोचा कि जैसे मौसम कुछ ठीक होगा तो फिर जो हमारी तरफ दीवारें बनाने का तेज़ तरीन तरीका है हम भी उसी को ही इस्तेमाल करेंगे और अपनी दीवारें कंप्लीट करेंगे। तो इस साइड की दीवार जो थी वो गिर गई थी, तो इन भाई साहब से फिर रब्ता हुआ और आज इन्होंने दीवारें बनाना शुरू की। चलें फिर देखते हैं ये दीवारें कैसे बनाई जाती हैं और थोड़े से टाइम में ये दीवारें कैसे बनती हैं। चलते हैं इस वीडियो में और आपको एंड तक देखने में बड़ा मज़ा आएगा।
गाइस उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में घंटी का निशान दबाना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह निगहबान।